Hello guys, welcome my professional video channel my channel में अरे कहना क्या आपका चाहते हो? स्वागत आपका स्वागत है गाइस। दिस इज माय वीडियो में स्वागत है आपका। दिस बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। इज माय वीडियो फनी, बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। इंटरेस्टिंग वीडियो कंटेंट्स। दिस इज माय बहुत यही नहीं, अभी और सुनिए। बढ़िया वीडियो। इस वीडियो में दिस इज बहुत ही ज्यादा आपको मजा आएगा। दिस इज गाइस, दिस इज अंग्रेजी भाषा की शौकपूरी होतिंग। दिस इज बुंदेलखंडी भाषा में अपन प्रवेश करते। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो हाँ, तो बज्जारो आज की वीडियो में आपका स्वागत है बुंदेली आवाज में। तो बज्जारो गाइस, कैसे हुइयो? आई होप, आशा करत हैं आप लोग गड़बड़ हुइयो, बढ़िया हुइयो। तो बज्जारो कमेंट में जरूर बताइयो कैसे हो कैसे नहीं है। अच्छी हूँ अगर तो ने बता दीजो, ही इमोजी भेज दीजो। लिखवे की ज्यादा बाने पालगो कछु, समझ रहे? हाँ तो बज्जारो का दिखाएं हम आप औरों को ब्लॉक में। आप और बज्जारो कछु कमेंट ही नहीं कर रहे हैं कि कैसी टाइप पे वीडियो बनाओ। यही के लाऊ ने हम कंफ्यूज चल रहे हैं कि कैसे बनाई जाए वीडियो। बताओ तुम। हम जई सोचत रहे उठे रात दिन, सोते उठते खाते नहाते, बस एक ही बात सोचा करता हूँ कि किस टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए। आप जो है, आप मुझे कमेंट कर कर बताएं आपको क्या पसंद है। मैं उस टॉपिक पर वीडियो सब्जेक्ट पर वीडियो बनाऊंगा। इसीलिए बताएं मुझे, जिससे मुझे खुशी मिले। ठीक है, समझ गया। तो फिर मिलते हैं किसी और बढ़िया अंग्रेजी बुंदेली ब्लॉग में। जब तक के लिए कमेंट कर दें आप, आपको किस तरह की ब्लॉग पसंद है, इसलिए कमेंट जरूर कर दें। बुंदेली ब्लॉग देखें बढ़िया रहा आज का बुंदेली भाषा में ब्लॉग, आदि अंग्रेजी भाषा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय बुंदेलखंड।